ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान ने खांसी के गैर मयारी सिरप सैंकोस पर पाबंदी आयद कर दी है। इसी हवाले से मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सजाद कासमी से। सजाद, बताइएगा पाबंदी क्यों आयद कर दी गई? जी, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान ने खांसी के गैर मयारी सिरप सैंकोस पर पाबंदी आयद कर दी है। सीनियर ड्रग इंस्पेक्टर डॉक्टर उबैद की जानिब से ड्रैब को लेटर लिखा गया कि नोवार्टिस और जीएसके कंपनी गुज़श्ता 12 सालों से खांसी का सिरप सैंकोस बना रही है। सिरप सैंकोस में इस्तेमाल होने वाला साल्ट और मवाद इंसानी सेहत के लिए मुज़र सेहत करार पाया गया है। निशानदेही के बाद ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी की जानिब से फौरी सिरप को सैंकोस को मार्केट से उठाने के अहकाम जारी किए गए हैं, मगर दूसरी तरफ इस वक्त मार्केट में 11,05,000 लीटर सैंकोस सिरप मौजूद है, जिसको मार्केट से उठाना बहुत मुश्किल है और अभी तक इस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। ज़राए का कहना है कि ये मल्टी नेशनल कंपनियों की साजिश है जो पाकिस्तान में जाली अद्वियात जानबूझकर आवाम को खिलाई जा रही है। जी, बहुत शुक्रिया आपका सजाद कासमी।